हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे स्टफी नोज के बारे में, जिसे हम ब्लॉक नोज भी कहते हैं। अगर आपको एलर्जिक राइनाइटिस की तकलीफ है, डीएनएस है, डिविएटेड नेजल सेप्टम है, आपको नेजल पॉलिप है और आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, नोज ब्लॉक रहती है, बहुत जोर जोर से सांस लेने पड़ते हैं, तो इसके लिए आपको होम्योपैथी में एक मेडिसिन है लेमना माइनर 30 पोटेंसी में आप 2 बूंद दिन में 3 टाइम जबान पर लेंगे। इसे आप महीने भर इस्तेमाल करेंगे, आप देखेंगे आपकी जो स्टफी नोज की तकलीफ है, जिसे आपको सांस लेने में जो बहुत जोर लगा के सांस लेना पड़ता था, उसमें बहुत ही आराम पड़ेगा। आप इसे कंटिन्यू करेंगे।